हेलो दोस्तों, कैसा सब लोग। उम्मीद करता हूँ सब लोग अच्छे होंगे और अच्छे हों। क्या आप भी बदलते मौसम से परेशान है? नज़ला, खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार से परेशान है? आज मैं आपके लिए कुछ जड़ी बूटियां बताऊंगा तो आप नोट भी कर सकते हो कि एक पुड़िया का वजन है आपको 7 पुड़िया पीनी होती है। आपको लेना है 5 नाब, 5 ग्राम कतनी, 5 ग्राम कुब्बाजी, 5 ग्राम गाजुबा और 5 ग्राम उसके कुद्दूस, 5 ग्राम मुलेठी और 5 ग्राम हंसराज। इन सबको एक जगह करके काढ़ा बना लें और अच्छी तरह एक गिलास पानी का आधा गिलास रह जाए उबाल के छान कर पी लें। सुबह खाली पेट, रात को सोते वक्त। इंशाल्लाह ना सर्दी लगेगी, ना नजला होएगा, ना जुकाम होएगा और ना ही बुखार की हरारत होएगी। और आप हमसे मंगाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर हमारा नंबर है। शुक्रिया दोस्तों, थैंक यू।